बेटा मरी माँ पहले संतोष नगर में रही वो एमएलए साहब वहाँ से रहे जब से काम करें घर झाड़ें पानी ढोए नीचे से ऊपर तक फर्स्ट फ्लोर पे रही उन्होंने नीचे से पूरा पानी ढोले जाना सब संसार करना उस दिन। आज एमएलए होने के बाद तुम्हारे को तुम बड़े हो के बड़े सीट पे बैठी भाई अभी नहीं दिख रहा तुम्हारे को। वो ज़माने में संतोष नगर में रहे तो पेट्रोल को पैसे नहीं रहे तो खाला तुम्हारे कने पैसे रहे तो दो गाड़ी पेट्रोल में पैसे डालना पैसे दो डीजल को पैसे नहीं है खाला तेरे कने रहे तो तू दे तेरे को बाद में दे तुम बोल के आके मेरे कने लेके जाके तुम्हारा संसार चलाया भाई। उस दिन नहीं दिखे अकबर आज गन्नू लेके खेला खेल लिए तो मर गया बोल के ये आसानी से बोल दिए तो हो गया इतने सालों से नहीं सो। तो आपका क्या है जी उनको मारे या हाँ मारे सुसाइड करने के उतना बच्चा नहीं होता उन्होंने कितनी हर मुसीबत हर परेशानियाँ झेलिया उन्होंने नहीं कर लेता होना बोल के करे सो है 15 साल से करना। हाँ अब नहीं जब नहीं वैसा नहीं सो अब आप कैसा मारता हो ना नहीं हुई माँ घर बन लेके शादी कर लेंगे बोल के बोले माँ बोले नको बेटा 250 रूम में शादी कर ले बाद में बन लेंगे बोले तो नहीं सुने मेरे दोस्त छुड़ाते खाला नहीं